हेलो दोस्तों, आइए हम दिखाते हैं आप लोग को ये जो दिव्या का मिनी सिलाई मशीन है, सुइंग मशीन है। तो ये क्या है कि ये सही तरीके से काम नहीं कर रहा था और धागा भी नहीं घिस रहा है और इनका चल भी नहीं रहा था। देखिए इसको मतलब खाली लाइट जल रहा है, बाकी काम नहीं कर रहा है इसको। ये जो आप लोग को दिखा रहा हूँ, ये जो सिलाई मशीन है तो ये धागा भी नहीं घिस रहा है और मशीन भी नहीं चल रहा है। उसको देखिए किस तरीके से रिपेयरिंग करना है और कैसा बनाना है, आप लोग को मैं अभी पूरा वीडियो के जरिए दिखा रहा हूँ। और वीडियो को अच्छा लगे तो शेयर कीजिए और लाइक भी कीजिए, कमेंट कीजिए। और मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए ज़रूर, प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए। और देखिए पूरा वीडियो को, देख के अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर कीजिए।